लला जितेंद्र, आजकल मोबाइल की दुनिया ज्यादा चल रही, तो एक भक्त कह रहा है कि अब तो मंदिरों में भी फोन लगवा दो। कि मंदिर मंदिर में लगवा दो टेलीफोन, मंदिर मंदिर में लगवा दो टेलीफोन, आवाज आई राधे राधे। मंदिर मंदिर में लगवा दो टेलीफोन, आवाज आई राधे राधे। दिल के तार मिली प्यारी की फौरन घंटी जावे, फोन उठावे, सुन के घंटी राधा जी अब मोहन फोन उठावे। हेलो बोली रहेगी कौन, आवाज आई राधे राधे। हेलो हेलो बोली रहेगी कौन, आवाज आवे राधे राधे। मंदिर मंदिर में लगवा दो टेलीफोन, आवाज आवे राधे राधे। जब होने लगा तो क्या हुआ, मोहन बोले राधा जी सो अपना हाल बताओ। मोहन बोले राधा जी सो अपना हाल बताओ। या हम या भी काम तुम्हारे या तुम ही आ जाओ। भाई क्यों मौन, आवाज आई राधे राधे। बोलो बोलो कौन भाई अब कौन, आवाज आई राधे राधे। मंदिर मंदिर में लगवा दो टेलीफोन, आवाज आवे राधे राधे। लला मनोज, दिल की दिल से बातें जल्दी सत्य नहीं दिल भरता।